जुकाम और खांसी भगाने के घरेलू और असरदार उपाय। गुड़ और सौंठ। गुड़ और सौंठ का सेवन जुकाम और खांसी को दूर करने में मदद कर सकता है। एक छोटी छोटी गोली बनाकर गुड़ और सौंठ का सेवन करें। गर्म पानी और नमक। गर्म पानी में नमक मिलाकर गरारे करना खांसी और जुकाम को दूर करने में मदद कर सकता है। हल्दी वाला दूध। हल्दी वाला दूध जुकाम और खांसी को दूर करने में फायदेमंद होता है। शहद। शहद एक प्राकृतिक खांसी और जुकाम सूक्ष्म उपचार है। एक चम्मच शहद को गुड़ या नींबू जूस के साथ मिलाकर सेवन करें। लौंग। लौंग खांसी और जुकाम को दूर करने में मदद कर सकता है। एक लौंग को दांतों के बीच में रखें और उसके रस को निकालें। तुलसी काली मिर्च का काढ़ा पिएं। तुलसी के पत्तों और काली मिर्च का काढ़ा बनाएं और पिएं। दिन में कई बार इसे पीने से राहत मिलेगी। अदरक और शहद का रस पिएं। खांसी का ये अचूक इलाज है। कितनी भी खांसी आ रही हो, इसे पीने से बंद हो जाएगी। अदरक को कूटकर उसका जूस निकाल लें और इसमें शहद मिलाएं। अजवाइन के पानी का भाप लें। बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम और खांसी होने पर अजवाइन को पानी में डालकर गर्म करें और फिर उसका भाप लें। हल्दी वाला दूध पीना शुरू करें। अगर आपको कई दिनों से इसकी समस्या है तो हल्दी वाला दूध पीना शुरू करें। इसके कई फायदे होंगे। पहले तो आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी और साथ में आपकी खांसी और सर्दी ठीक होगी। रात में सोने से पहले दूध में हल्दी डालकर जरूर उसका सेवन करें।